लोग जा रहा है आज़ादी ले दे। अंकल भाई फ्लिपो फ्लिपो भाई। तो बस देख सकते हो बस हम लोग ट्रैक पे जा रहे हैं। इस बार में जा रहे हैं। बस मजा आने आ रहा है। हम बस 3 लोग जा रहे हैं, एक असम से और एक दिल्ली से अरुणाचल। वो सेंसर ने वो किया है ना अभी। यस ओके भाई मैं बात करता हूँ ना। तो गाइस अभी हम लोग का ये सूप बनेगा। सूप बना रहा सूप ऐसे प्यारा जगह में सूप देंगे आज।
हम लोग का भी इधर पहुंचने वाला हो गया।